So, Mr. Devashish Sargam is here with us on camera. So, Devashish, we are paying a small tribute to all the Bollywood personalities we have lost in this year, unfortunately. Right. Yes. So for that, actually, we are tributing a video जिन्होंने इस बार कोविड की वजह से या किसी और रीजन की वजह से 2020 में बॉलीवुड जो स्टार्स हैं उनको हमने कहीं ना कहीं से खोया है. फॉर वन मिनट वी विल बी साइलेंट. सो ऑल पीपल जॉइनिंग अस एंड दे आर वॉचिंग अस, सो आई विल टेल देम कि फॉर वन मिनट वी शुड बी साइलेंस एंड प्ले द वीडियो प्लीज. It's really sad and unfortunate that we have lost these people, but life must go on. Yes, yes. इस दुनिया से चले गए, but I would say कि जो इतने बड़े एक्टर्स होते हैं, हम कहते हैं उसके कि वो जाते नहीं है, वो कहीं ना कहीं हमारे साथ हैं and वो always हमारे साथ रहेंगे. So we pray कि their soul is in peace. So now we move, life is, life is must go on, as you said. So, absolutely, life must go on and we are paying our respects here and they will be greatly missed. But yes, they are legends in their own rights and they will always live with us forever through their work. Right. Hey guys, I'm Shan. I'd like to congratulate Moonwide Films International Film Festival and I wish them all the very best. May they keep growing from strength to strength in every coming year and my best wishes always. With Moonwide Films International Film Festival. Hi guys, I'm Ashmit Patel and I would like to wish Moonwide International Film Festival all the best and also the founder, Mr. Sargam, all the best. I'm sure you're gonna rock. Take care. Hi everyone, this is Somi Khan and wishing Moonwide International Film Festival all the very best for coming film festival and Anoop ji ko definitely all the very best. Aur iske director Devashish Sargam ji ko bahut bahut shubhkamnaen. All the very best to all the team. Hello, this is Anjali Pandey. All the best for Moonwide International Film Fest and good luck to the founder and director, Devashish Sargam. Thank you. Our title sponsor and has supported us a lot. Hi sir, can you hear us? Yeah, thank you very much, Devashish ji and Vaishali ji. Good evening. Otherwise, I am really happy that during this time also you are arranging it and in a digital mode. So that is very good. And my compliments to the entire team for arranging this such type of festival. We will be always there with you. Thank you. Thank you so much, sir. Hello, welcome back to MWFIFF 2020. As I promised, break mein jaane se pehle ki we will be having a fab performance from a very hot sexy lady. She is from Georgia, so I think my team can connect to Georgia from here. मुझे पूछना है कि जहां जहां अनूप जी होते हैं वहां वहां देवाशीष सरगम भी होते हैं और मुझे लगता है
मिलेगा रंग जब मिल बैठेंगे तीन यार, वो कौन है? वो है अनूप जलोटा जी, देवाशीष सरगम एंड मूनवाइट फिल्म्स इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल। सबसे प्यारे हमारे अनूप जी जो इतने समय से बैठे हुए हैं, देख भी रहे शो, हम बीच टीम को पूछ सकते हैं कि अनूप जी को साथ हम आ सकते हैं ऑन एयर? ब्रो जी बिल्कुल आ गया, मैं आपके पास आ गया, आपके नजदीक। थैंक यू सर, लव यू सर, लव यू सर, लव यू। वेलकम अनूप जलोटा जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है ऑन कैमरा हमारे साथ। बहुत शुक्रिया, मैं सबसे पहले SBI को बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ कि वो जी स्पॉन्सर करते हैं, हेल्प करते हैं जी। मेरे पास तो जैसे ही कभी 10,000 रुपए जमा हो जाते हैं तो मैं SBI में FD कर देता हूँ उसकी। जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, सुरक्षित कोई बैंक नहीं है दुनिया में। जी खुशी है कि आप हर साल की तरह सारी दुनिया से जो फिल्म्स आपके पास आई हैं उनको जी आपने देखा है और उनको आप ऑलरेडी अवार्ड दे रहे हैं जी। तो मैं चाहता हूं कि क्योंकि ये फिल्म फेस्टिवल है तो यहाँ आपको भजन तो नहीं सुनाऊंगा, मैं आपको फिल्म का गाना सुनाऊंगा। बहुत खुशी हो रही है ये बताने में कि जो है लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड की कैटेगरी इसी साल ऐड की गई है और फर्स्ट अवार्ड जो हम दे रहे हैं ये साल से और वो जा रहा है उषा उत्थप जी को। उत्थप जी जी, और हम चाहेंगे कि वो हमारे साथ ऑनलाइन आ जाए एंड अनूप जी भी हमारे साथ ऑनलाइन रहे, सो कैन वी हैव देम ऑन स्क्रीन? बिल्कुल, हेलो मैम, हाउ आर यू? हेलो, नमस्कार नमस्कार, सत श्री अकाल, सलाम अलैकुम। हेलो मैम, আমি বাংলা বলতে পারি তো আমি তোমার সাথে বাংলা একটু একটু বলবো দিদি। With all of you, आप जो भी भाषा में चाहे बोलिएगा लेकिन हमारी भाषा है लव, दैट्स इट। यस, द बंगाली स्पीक बंगाली लैंग्वेज। थैंक यू सब जानते हैं कि नहीं पता नहीं, टुडे इज माय बर्थडे। उषा जी ऐसी कलाकार हैं जो पैदा होते गाने लगी और आखिरी सांस तक गाएंगी, आप देखना आखिरी सांस तक गाएंगी वो, इसलिए कि इनको मोहब्बत है म्यूजिक से इतनी ज्यादा, उसके बगैर ये रह नहीं सकती हैं। मैंने जब इनको कहा कि आपको अवार्ड देना है तो कहने लगी मैं तो गाना गाऊंगी, ऐसे थोड़े ना अवार्ड लेना है ना अनूप जी, मैं गाना गा लेती हूँ। ये जो मुझे फिल्म फेयर अवार्ड मिली थी इस गाने के लिए, आई'd like to say thank you to विशाल जी भारद्वाज फॉर गिविंग मी दिस ग्रेट अपॉर्चुनिटी। फेस्टिवल का जो सबसे प्रेस्टीजियस अवार्ड है वो हम उषा उत्थप जी को दे रहे हैं फॉर लाइफ अचीवमेंट अवार्ड। वो इसलिए दे रहे हैं इनको कि दो ही लोगों के आगे एवरग्रीन लगता है, वो उषा जी के आगे और अमिताभ बच्चन जी के आगे।
ये दो एवरग्रीन है हमारे देश में अपने अपने क्षेत्र में, तो हम आपको सम्मानित करते हैं और आपको सम्मानित करके हम खुद को सम्मानित महसूस करते हैं। क्या बात है, बिल्कुल सर, आप कितनी महान हैं, आपको भगवान ऐसी बना के रखे, और गाती रहिए अंतिम सांस तक आपका गाना ऐसे ही रहे जैसा आज है, कमाल का, बस वही वही गाना, कभी हिला ही नहीं, वैसे ही गाना है, यही और कुछ नहीं चाहिए आपसे, यही आशीर्वाद चाहिए। थैंक यू मैम, थैंक यू, हस्ती जुड़ी हुई है। जसविंदर जी, वी लव यू सो मच एंड थैंक यू सो मच, आप इतना टाइम निकाल रही है हमारे लिए, आप हमारे जूरी पैनल में भी हैं और इतने साल से जुड़ी हैं हमारे साथ, सो थैंक यू सो मच मैम हमारे लिए, आप इतना टाइम निकालने के लिए, थैंक यू मैम। और आपकी टीम को मैं बधाई देती हूँ इसके लिए, थैंक यू, आप बहुत अच्छे इंसान हैं और बहुत शिद्दत से, बहुत प्यार से और बहुत नम्रताई से आप ये जो काम करते हो, मैं इसीलिए आपके साथ जुड़ी हुई हूँ, आप बहुत अच्छे इंसान हो और ईश्वर आपको और तरक्की दे और आगे बढ़े आप। थैंक यू मैम, थैंक यू सो मच। Thank you.